दोस्तों, यदि शहर में काम करते हुए आपका मन उब गया है, थक गए हैं, आप अपने गांव जाइए, वहां खेत खलियान को देखिए, ठंडी हवा को महसूस कीजिए, मिट्टी के गंध को महसूस कीजिए, वहां की पगडंडियों का अनुभव कीजिए। आपको बड़ा मज़ा आएगा। आप फिर से तरोताज़ा हो जाएंगे। आप अपने मन लगा के काम करने लगेंगे। यदि इस चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि मैं जब भी वीडियो बनाऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। वाह।